वाह बहुत बड़ी फिश, देखो मम्मा वोरी वोरी, ऊपर देखो ऊपर वोरी वोरी। नहीं है ना बेटा, ये मम्मा? फिश नहीं है बेटा, ये फाइटर एयरक्राफ्ट है बेटू। देश की सुरक्षा के लिए इस एयरक्राफ्ट का यूज़ किया जाता है। और पता है, जब ये एयरक्राफ्ट ख़राब हो जाता है या रिटायर्ड हो जाता है, उसको ऐसे डिस्प्ले किया जाता है पब्लिक एजुकेशन और हिस्टोरिकल इंटरेस्ट के लिए। अब जैसे आपको नहीं पता था, आप इसको फिश समझ रहे थे, समझ तो गई क्या है मम्मा, बेटू ये? फाइटर एयरक्राफ्ट। अब मैं भी एयरक्राफ्ट बन के भागती हूँ, भागो।